Bismillahirrahmanirrahim. This is the tomato ketchup and इमली। एवरीवन गाइस, कैसी हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए रेसिपी चना चाट जो कि शादी ब्याह में होती है वो लेके हाजिर खिदमत हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाना हर किसी ना भूलें ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। जी, इमली है तो आपने इमली को इस तरीके से इसका गूदा निकाल लेना और वेस्ट आपने साइड में कर देना। इमली को आधा घंटा आपने पहले भी धो देना और उसके बाद आप इसको छाननी की मदद से भी इसको छान सकते हैं, हाथ की मदद से भी आप इसको कर सकते हैं। और यहाँ पर केचप और इमली को अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ और इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, ठीक है, ताकि ये एक जान हो जाए। और यहाँ पर हम इसमें चाट मसाला भी ऐड कर देंगे। आपके पास जो भी कोई अवेलेबल है आप चाट मसाला डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास यही चाट मसाला होगा तो ही ये चना चाट बनेगी। आपके पास जो सा भी अच्छा सा चना चाट मसाला है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 स्पून और हाफ स्पून मैंने इसमें चना चाट मसाला ऐड किया है। ये मैंने प्याज पहले से पानी में काट के भिगो के रखा हुआ था, वो इस वजह से रखा हुआ था कि इसका जो है ना कच्चापन और करवाहट इसकी जो है ना ख़त्म हो जाए, ठीक है। कुछ लोग नमक लगा के रखते हैं, मैंने बिल्कुल भी नमक नहीं था लगाया हुआ। मैंने जस्ट इसको सादे पानी से इसको पानी में भिगो के रखा हुआ था ताकि इसकी करवाहट ख़त्म हो जाए, ठीक है। अब प्याज ऐड कर दिया। अब ये देख सकते हैं वीडियो में खीरे हैं और खीरा मैंने इस तरीके से काटा हुआ था और टमाटर था। टमाटर का आपने जो अंदर बीज होते हैं वो बिल्कुल भी नहीं ऐड करने, बीज आपने साइड पे निकाल लेने हैं और दूसरा हिस्सा आपने इस तरीके से काट के तो आपने मिक्स कर लेना है। टमाटर, प्याज, टमाटो केचप और इमली जो कि आपने आधा घंटा पहले भिगो के रखनी है। यहाँ पे मुझे फील हुआ कि केचप थोड़ी कम है तो मैंने और ऐड कर दी। अब हम अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे, एक जान करेंगे। यहाँ पर मुझे ये भी ऐसा भी महसूस हुआ कि चाट मसाला कम है तो मैंने इसमें चाट मसाला भी और ऐड कर दिया। अब ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं नमक ऐड करूँगी और नमक मैंने बहुत कम ऐड किया है इस वजह से क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है। तो आप हस्बे ज़रूरत, हस्बे ज़ायक़ा जितना आप नमक खाना चाहते हैं वो आप अपने मिनिमम अपने खाने में रख सकते हैं। और ये मैंने पहले से भिगो के बॉइल्ड करके रखे हुए थे राजमा और ब्लैक चने, जो कि जिसको राजमा भी कहते हैं, बड़ा लोबिया भी कहते हैं और बड़े बीन्स भी कहते हैं, ठीक है। मुख्तलिफ इसके नाम हैं और मुख्तलिफ ज़बानों में लोग इसको नाम को तरजीह देते हैं। यहाँ पर मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया और ये आप देख सकते हैं और ये हमारा चना चाट रेडी है बड़े खूबसूरत तरीके से। अब मैं इसको डाल के दूँगी अपने हस्बैंड को, क्योंकि आज जुम्मतुल मुबारक था और जुम्मे वाले दिन में कुछ ना कुछ अपने हस्बैंड की खिदमत करती रहती हूँ। अल्लाह ताला मेरे हस्बैंड को सेहत और तंदुरुस्ती और लंबी ज़िंदगी अता करे और इनके खानों में मज़ीद बरकतें अता फरमाए और इनकी कमाई में वुसअतें अता फरमाए। तो यहाँ पर मैंने हस्बैंड साहब से पूछा आपको कैसी लगी रेसिपी, तो कहते हैं वाह मज़ा आ गया। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।